बस मौसम चेंज नहीं हुआ कि हो गया गला खराब और खांसी जुकाम। मैंने अपने लिए बनाया ये काढ़ा जो रिलीफ भी देता है और इम्यूनिटी भी बूस्ट करता है। लौंग, काली मिर्च और इलायची को कूट लिया और उबलते हुए पानी में मैंने इसको डाल दिया। और पता है इसको और भी हेल्दी बनाने के लिए मैं डालती हूँ इसमें रोजियर का जिंजर हनी। 85% हनी इन द मार्केट इज अडल्ट्रेटेड बट दिस वन इज लैब टेस्टेड, प्योर एंड स्ट्रेट फ्रॉम द सोर्स, नो शॉर्टकट। साथ में मैंने थोड़ी सी दालचीनी, अजवाइन, हल्दी और तुलसी के पत्ते भी ऐड किए। तुलसी के पत्ते तोड़ के ऐड करना ज़्यादा इफेक्टिव होता है। और इसे हाफ होने तक मैंने बॉईल कर लिया। इसके बाद बस छाना, ऐड किया रोजियर का जिंजर हनी, साथ में थोड़ा सा लेमन जूस और बस इसे गरम गरम पियो, काफ़ी रिलीफ मिलता है। वैसे सच बताऊं ये काढ़ा कम टेस्टी हर्बल टी ज़्यादा लगता है।